Friends, in the previous video, we discussed about the tuberculosis. Now, we discuss about dysentery. It is also an infectious disease. Pathogen. What is mean by pathogen? Pathogen are the disease-producing microorganisms. जिस microorganism से क्या होता है? Disease होता है, उसे क्या कहते हैं? Pathogen. तो dysentery ये किसके कारण होती है? There are many pathogen occur dysentery. Bacteria, virus, Shigella and Entamoeba histolytica. ये सब pathogen responsible है for dysentery. Then mode of infection. That infection caused due to the contaminated food and water. दूषित पानी या दूषित अन्न अगर है तो उसमें ये सब जो पैथोजन है वो प्रेजेंट रहते हैं. और अगर ऐसा पानी अगर हम पीते हैं या ऐसा फूड अगर हम क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं, तो हमें क्या हो सकती है? डिसेंट्री हो सकती है. नाउ व्हाट आर द सिम्टम्स? वाटरी स्टूल, पेन्स इन एब्डोमेन. देन प्रिवेंशन एंड ट्रीटमेंट. तो इसकी ट्रीटमेंट क्या है? ड्रिंकिंग बॉइल्ड वाटर. पानी हमेशा उबाल कर पीना चाहिए, उसमें बहुत सारे जो पैथोजेंस है वो किल हो जाते हैं. देन प्रॉपर स्टोरेज ऑफ फूड. फूड जो है वो प्रॉपर स्टोर करना चाहिए, इट शुड बी कवर्ड प्रॉपरली. एंड ओआरएस कंजम्पशन. तो इसमें सबसे घरेलू जो उपाय है दैट इज द ओआरएस. अब ये ओआरएस क्या है? ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन. हम घर में भी ओआरएस सॉल्यूशन बना सकते हैं. जैसे कि एक ग्लास आपने पानी लिया, उसमें आपने एक टीस्पून शुगर ऐड की और पिंच ऑफ सॉल्ट. तो ये सब मिला के आप क्या कर सकते हो? उसे ले सकते हो और उससे आपको तुरंत फायदा मिलेगा. लेकिन उसके बाद में आपको डॉक्टर के पास जाना जरूरी है एंड टेक द प्रॉपर ट्रीटमेंट. आफ्टर दैट द नेक्स्ट डिसीज वी डिस्कस दैट इज द कॉलेरा. Now we see the cholera. It is caused due to the bacterium Vibrio cholerae. Mode of infection, contaminated food and water. And what are the symptoms? That is vomiting, severe pain or severe diarrhea, and also cramps in legs, and then prevention. Prevention kya hai? Following proper hygienic practice, then drinking boiled water. Drinking boiled water and vaccination. Vaccines are available for cholera. So pathogen Vibrio cholerae से होता है. Mode of infection क्या है? Contaminated food and water. Symptoms vomiting, उल्टी होना, severe diarrhea, cramps in legs. और legs में cramps आना या उसमें pain होना. Then prevention and treatment. So following proper hygienic practice, you know, good habits. So follow that good habits. Then drinking water, boiled water, hamesha pani ubal kar lena chahiye, and vaccination.
After that, we discuss about the next disease, that is typhoid. Typhoid is also the infectious disease. Now, what are the causative organism of typhoid? Name of the disease, that is the typhoid. Pathogen Salmonella, Salmonella typhi. This is the bacteria. Mode of infection, contaminated food and water. Now, what are the symptoms? Iske symptoms kya hai? So, anorexia, uske baad mein hai headache, then rash on abdomen, after that dysentery and fever up to 104 degree Fahrenheit. So these are the symptoms of typhoid. Then what is the prevention and treatment? अब इसकी prevention और treatment क्या है? तो following hygienic habits, then drinking boiled water, vaccination and proper disposal of fecal matter or excretory material. So this is the prevention and treatment. तो ये जो टाइफाइड है वो किससे होता है? क्या नाम है पैथोजन का? सेल्मोनेला टाइफी. एंड व्हाट इज द मोड ऑफ इन्फेक्शन? थ्रू कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर. सिम्टम्स एनोरेक्सिया. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एनोरेक्सिया? लॉस ऑफ एपेटाइट. हेडेक, सरदर्द होना, रैश ऑन एब्डोमेन पे रैशेस आते हैं, डिसेंट्री, और उस पेशेंट को बहुत ज्यादा बुखार रहता है नियर अबाउट 104 डिग्री फारेनहाइट. Prevention, drinking boiled water, one should follow hygienic practices, vaccination and proper disposal of fecal matter. After that we discuss about the infectious diseases of the present day. Now first we study about the dengue. Students, you all heard about the dengue. किससे होता है डेंगू? इट इज ट्रांसमिटेड थ्रू द मॉस्किटो. सो ट्रांसमिशन एडिस इजिप्टी, मॉस्किटो स्प्रेड द डिसीज. ये जो एडिस इजिप्टी नाम का जो मॉस्किटो है वो क्या करता है, क्या ट्रांसमिट करता है? डेंगू. और पैथोजेन कौन सा है? डिसीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या है उसमें? DEN1-2 वायरस. Now this virus belonging to flavivirus. So flavivirus kise kehte hain? So this is the virus having RNA as a genetic material. Aur generally flavivirus ke jo vector hai wo arthropods rehte hain. Yani arthropods ya insect mein ye virus rehta hai. Aur uske through ye jo dengue hai wo transmit hota hai. Symptoms kya hai? So first acute and severe fever. Yani bahut ज्यादा फीवर रहता है और वो कम ज्यादा होते रहता है. सीवर हेडेक, सरदर्द होता है, वॉमिटिंग, पेन इन आई सॉकेट. हमारे जो आई सॉकेट है उसमें बहुत पेन रहता है. डिक्रीज इन द काउंट ऑफ ब्लड प्लेटलेट्स. हमारे ब्लड में जो प्लेटलेट्स रहते हैं वो उसका काउंट भी एकदम कम हो जाता है. इंटरनल हिमोरेजेस इन द बॉडी. और बॉडी के अंदर क्या होता है? इंटरनल हिमोरेज होता है. हिमोरेज यानी ब्लीडिंग शुरू होता है इन द इंटरनल ऑर्गन. सो डायग्नोसिस क्या है? ब्लड टेस्ट एंड सीरोलॉजिकल टेस्ट इन द लेबोरेटरी. यानी ब्लड टेस्ट के द्वारा या
सेरोलॉजिकल टेस्ट के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, ये जो पैथोजन है उसका हम डायग्नोसिस कर सकते हैं। नाउ व्हाट इज द कंट्रोल फॉर डेंगू? तो डेंगू आपको पता ही है कि किससे होता है, इट स्प्रेड थ्रू द मॉस्किटो, दैट इज एडिस ईजिप्टी। अब जनरली ये जो मॉस्किटो है ये पानी में या साफ पानी में क्या होता है, ब्रीडिंग, उसका ब्रीडिंग होता है। तो क्या करना चाहिए हमें, वी शुड कंट्रोल द ग्रोथ ऑफ मॉस्किटो। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, जहां पे भी यानी जहां पे भी गड्ढे है या जहां पे पानी जमा है तो उस पानी को जमा नहीं होने देना चाहिए। उसके कारण क्या होगा, तो जो मॉस्किटो है उसका ब्रीडिंग नहीं होगा। या फिर हमारे कूलर में बहुत दिनों से अगर पानी है तो उस पानी में भी क्या हो सकता है, ये जो मॉस्किटो है वो ब्रीडिंग उसका हो सकता है या उसका पॉपुलेशन बढ़ सकता है। तो कूलर का पानी भी हमें क्या करना चाहिए, टाइम टू टाइम बदलते रहना चाहिए। उसके बाद में फ्यूमिगेशन है विद हेल्प ऑफ इंसेक्टिसाइड्स। और दूसरा जो है, हम वी कैन यूज द बायोलॉजिकल मेथड, जैसे गप्पी फिशेस है तो वो क्या करते हैं, दे ईट द लार्वा ऑफ मॉस्किटो। सो इफ वी इंट्रोड्यूस दैट गप्पी फिशेस इन द वॉटर और देयर इज अ स्टोरेज ऑफ वॉटर, देन ऑटोमेटिकली कंट्रोल ऑफ मॉस्किटो।